नमस्कार दोस्तों, ऑल स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए आज हम जीव विज्ञान से पूछे जाने वाले कुछ 20 महत्वपूर्ण सवालों को देखते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस ऑल स्टडी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबा दें ताकि और जो नए वीडियो आने वाले हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए देखते हैं हम ये 20 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देखते हैं, न्यूक्लिक अम्ल किसमें होता है? तो ये न्यूक्लिक अम्ल, पहला ऑप्शन है केंद्रक, दूसरा ऑप्शन है कोशिका द्रव्य, तीसरा ऑप्शन है केंद्रक या कोशिका द्रव्य और चौथा ऑप्शन है केंद्रक और राइबोसोम। तो न्यूक्लिक अम्ल केंद्रक और कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2 नंबर क्वेश्चन, श्वसन केंद्र कहाँ स्थित है? पहला है प्रमस्तिष्क, दूसरा है सेरेब्रम, तीसरा है मेडुला, चौथा है फेफड़ा। तो ये मेडुला में पाया जाता है, ये मेडुला में पाया जाता है। श्वसन केंद्र मेडुला में पाया जाता है। चलिए 3 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 3 नंबर क्वेश्चन है, आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? तो पहला ऑप्शन दिया है पाचन क्रिया में सहायता करना, दूसरा दिया है प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, तीसरा दोनों, चौथा डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण। आरएनए का मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, डीएनए का मूल मात्रक है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो पहला ऑप्शन है विटामिन, दूसरा ऑप्शन है न्यूक्लियोसाइड, तीसरा है न्यूक्लियोटाइड, चौथा है डी में बसा। तो इसका सही आंसर है न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोसाइड्स नहीं, न्यूक्लियोटाइड्स। चलिए 5 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इसमें है निम्नलिखित कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है। तो पहला ऑप्शन है बैक्टीरिया, दूसरा है ब्रेड मोल्ड, तीसरा है माइकोप्लाज्म, चौथा है वायरस। तो इसका सही आंसर होगा माइकोप्लाज्म। इसका सही आंसर है माइकोप्लाज्म। चलिए छठा क्वेश्चन देखते हैं। छठा क्वेश्चन है, जीन का आकार होता है। पहला ऑप्शन है नियमित आकार, दूसरा सर्पाकार, तीसरा अनियमित, चौथा त्रिशंकु आकार का। तो इसका सही आंसर होगा सर्पाकार, ये सर्पाकार होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 7वां नंबर क्वेश्चन, एचआईवी में किस तरह का आरएनए या डीएनए पाया जाता है? तो पहला ऑप्शन है सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए, दूसरा है डबल स्टैंडर्ड आरएनए, तीसरा है डबल स्टैंडर्ड डीएनए और चौथा है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 8 नंबर। 8 नंबर में कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं। पहला है क्रोमोसोम, दूसरा है कोशिका द्रव, तीसरा है केंद्रक, चौथा है माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। चलिए अगला देखते हैं, आलू किस कुल का है? 9 नंबर क्वेश्चन है, आलू किस कुल का? नंबर ए ऑप्शन है ग्रेमिनी, नंबर बी है कंपोसिटी, नंबर सी है सोलेनेसी और नंबर 4 है कुकुरबिटेसी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोलेनेसी। आलू सोलेनेसी कुल का है। चलिए 10 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 10 नंबर क्वेश्चन है,
10 नंबर की वनस्पति कोशिका और जंतु कोशिका में किसकी उपस्थिति के कारण अंतर होता है? इसका पहला ऑप्शन है कोशिका भित्ति, दूसरा है माइटोकॉन्ड्रिया, तीसरा है केंद्रक, चौथा है प्लाज्मा झिल्ली। तो ये कोशिका भित्ति के कारण होता है, इसका आंसर ए हो जाएगा, क्योंकि वनस्पति कोशिका में पाया जाता है, वनस्पति कोशिका में कोशिका भित्ति पाया जाता है और जंतु कोशिका में इसका अभाव रहता है। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। ठीक है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 11 नंबर क्वेश्चन। 11 नंबर क्वेश्चन है कि सूक्ष्म जीवाणुओं से प्राप्त वे तत्व कौन से हैं जिसका प्रयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने में किया जाता है? तो पहला ऑप्शन है प्रतिजन, दूसरा है प्रतिजैविक, तीसरा है रोग प्रतिजनक, चौथा है रोगाणुरोधक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रतिजैविक। प्रतिजैविक जो है वो जीवाणु से प्राप्त होता है, जो कि जीवाणु को ही नष्ट करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 12 नंबर। निम्न में से दूध खट्टा किया जाता है किसके द्वारा? तो पहला ऑप्शन है प्रोटोजोआ, दूसरा है बैक्टीरिया, तीसरा है वायरस, चौथा है निमोटोड। तो इसका सही आंसर होगा दूध खट्टा होता है किसके कारण? लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, बैक्टीरिया। ठीक है, चलिए 13 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 13 नंबर क्वेश्चन है ये कि एलिसा परीक्षण किसके लिए निर्देशित है? तो एलिसा पहला ऑप्शन है एड्स, दूसरा है टाइफाइड, तीसरा है पोलियो, चौथा है कैंसर। तो ये एड्स के लिए होता है। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। एड्स का फुल फॉर्म, एड्स के लिए, एड्स पता करने के लिए ये एलिसा टेस्ट किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। 14 नंबर क्वेश्चन। 14 नंबर है कि किण्वन है, किण्वन क्या है? एक हार्मोन है, एक प्रोटीन है, एक कार्बोहाइड्रेट है, एक जैविक उत्प्रेरक है। तो ये एक जैविक उत्प्रेरक है। ये क्या है? एक जैविक उत्प्रेरक है। खाना जो हम लोग खाते हैं उसमें किण्वन होता है, वो एक जैविक उत्प्रेरक का काम करता है खाना पचाने में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 15 नंबर क्वेश्चन। 15 नंबर क्वेश्चन है कि पनीर बनाने में किस किण्वन का उपयोग किया जाता है? नंबर ए ऑप्शन है रेनिन, नंबर बी पेप्सिन, नंबर सी ट्रिप्सिन, नंबर 4 एमाइलेज। तो इसका सही आंसर है रेनिन। रेनिन का प्रयोग पनीर बनाने में किया जाता है। हमारे शरीर में भी जो दूध को पचाता है वो रेनिन ही है। ये दूध को पचाने वाला रेनिन ही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 16 नंबर क्वेश्चन। 16 नंबर क्वेश्चन है कि कीट निम्नलिखित में से संबंधित है, किस ग्रुप से है? पोरिफेरा से, सिलेंट्रेटा से, एनालिडा से या अर्थोपोडा से? तो कीट अर्थोपोडा से संबंधित है। किससे? कीट अर्थोपोडा से संबंधित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 17 नंबर। चींटी में कितने पैर होते हैं? चींटी में नंबर ए ऑप्शन है 6, नंबर बी 4, नंबर सी 8, नंबर डी 1। तो चींटी में 6 पैर होते हैं। कितना? 6 पैर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 18 नंबर। 18 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि जीवाणु के रोम जैसी संरचना को कहा जाता है। नंबर ए ऑप्शन है फ्लैजिला, नंबर बी एट्रिक्स, नंबर सी क्लोस्ट, नंबर डी सिलिंड्री। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नंबर ए फ्लैजिला। जीवाणु के रोम जैसी संरचना को फ्लैजिला कहा जाता है। चलिए देखते हैं
19 नंबर क्वेश्चन कि एंटी रेबीज टीका कब दिया जाता है? नंबर ए कुत्ता को काटने पर, नंबर बी बचपन में, नंबर सी 5 वर्ष की उम्र में, नंबर डी सांप काटने पर। तो इसका सही आंसर होगा कुत्ता काटने पर, कुत्ता के काटने पर, क्योंकि कुत्ता के काटने से ही रेबीज ये बीमारी होता है जिसमें कि हाइड्रोफोबिया हो जाता है और ये पानी से डर लगता है। ठीक है, कि कुत्ता काटने पर दिया जाता है एंटी रेबीज का टीका। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अंतिम क्वेश्चन है। 20 नंबर क्वेश्चन है कि बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरोध के लिए लगाया जाता है? पहला मीजल्स, दूसरा ट्यूबरकुलोसिस, तीसरा पोलियो, चौथा हेपेटाइटिस। तो ये टीबी के बचाव के लिए लगाया जाता है और ये 7 दिन के अंदर लगाया जाता है, जन्म के 7 दिन के भीतर। ठीक है दोस्तों, तो ये अंतिम क्वेश्चन था। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऑल स्टडी चैनल को। इस पर इसी तरह के क्वेश्चन दिए जाएंगे। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।